showtime. It is showtime. Taking off soon. Be prepared. Okay, marked a location. Awesome. Watch out!
Watch out! For real. Enemies ahead! For real this time. Marked a location. Bring up voice chat. Let's go! Wait. Watch out! 0 से 6 है 0 से 6 है हाँ नॉर्मल है Marked a location. Watch out! I need consumables. घर में रह लेते ना दिखती 2-4-6 दिन तो पता नहीं वो अपने आप मुझे काम में इच्छा नहीं हो रही गाँव पड़े हो अपना रूटीन जो है ना वो रूटीन हाँ होती तो है
Impressive. मेरा तो बाद में अभी मैंने किया था 17 वो ज्वाइन करने के बाद में तो 7 I'm out. Need ammo. लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था हाँ ऐसा कुछ भी लेकिन था तो नहीं एक बार ऐसा लगा था Marked a location. ऐसा अपना Marked a location. वो ले लिए टेबलेट Get in the car. Help! Marked a location. Awesome. Watch out. Marked a location. नींबू का यूज कर लेते गर्म पानी में दे दो उसकी साफ सुथरी हो जाती है मैंने खाया और पिया क्या कर रहे हो यार बोर हो रहे हैं स्कूल Form up on me. नहीं वो बड़ी चीजें तो नहीं है पर पता है कि 2 साल बाद में पढ़ना लिखना है 12th में है लगती है कोई पढ़ना ना लिखना लेवल में जैसे जो भी लगेगी ना क्लास कोई नहीं पढ़ रहा यार कोई नहीं पढ़ रहा हाँ यार पर ये है ये वाकई में दिखती है कि सारे बच्चों का नुकसान हो रहा है अब तो नुकसान तो खैर जान से ज्यादा Okay. सही बात है यार वो तो ये है कि जितना हाँ सही है नहीं नहीं पर पता है आजकल पर वो ये है ना मेरून टूल लगाने अजीब है और उसको व्हाट्सएप में कौन सा करना Marked a location. Attack the mark. पता है जितनी ये जैसे ऐसे
Watch out! तबीयत खराब रहती है ना, Marked a location. खुश हो जाते हैं, मन बहुत खुश हो Let's जाता है। go! हाँ। नहीं, कुछ हो चाहे ना हो, मैं तो बात बता रही हूँ कि किसी भी चीज़ के लिए हाँ, ऐसा मन खुश हो जाता है। तो ये सब मतलब मैं तो अपने ऊपर के जो भी टिप्स है ना, मैं थोड़ा सामने वालों पे आजमाती हूँ कि नहीं यार ऐसा होता है तो अपने को अच्छा लगता है। हाँ, खैर अपन तो सब अपने अपने घर में है, कोई किसी का कुछ भी नहीं है, लेकिन ये कॉल ना इतना मायने रखता है, इतने मायने रखता है बहुत ज़्यादा। हाँ, तो जैसे मैं बोल रही थी बहुत परेशान है, ऐसा है वैसा है, बाहर निकल पा रहे तो दूध नहीं मिल पा रहा, किसी की तरह से दूध पहुँचा पाओ तो मुझे कुछ हो जाए इस बारे में, ऐसे से बात बता रही मैं। तो मैंने कहा Form up on me. पॉजिटिव Form up on me. पॉजिटिव है, उसके हस्बैंड भी और वो भी। हाँ, दोनों भी। और फिर उनको तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट हुआ था, उठते नहीं बन रहा था, हिलते नहीं बन रहा था, बोले दोनों को। हाँ, बहुत ज़्यादा हुआ था उन लोगों को। हाँ, तो नहीं लगा था, और उसके ससुर वगैरह कुछ एक्सपायर हो गए तो I need consumables. फिर उसके हस्बैंड वो यहीं पर थे तो उससे टेस्ट वगैरह कराए थे, तो वो तो बहुत मुश्किल से बहुत दुखी हो गई थी, वो होते ऐसा। Awesome. Thanks. हाँ, पर वैसे वो सीधी सारी लड़की है, वैसे नहीं है जिस तरह। Get in the car. पर हमारे हमारे तो सारी लड़कियां बोलती हैं कि मर्जी कितना कंफ्यूज रहती है, कितना कंफ्यूज रहती है। Get in the car. क्या पता भैया वो हमारे ये कर ठीक है, लेकिन ऐसे तेज तरार नहीं है, मैं तो ये बोली बड़े तेज तरार नहीं है, अच्छी है। और भैया को जवाब आपने देती है ना, भाई को मैं तो ये बोली भैया मेरे साथ एमएससी करके आई ना अपने टाइमिंग से, तो तेरे को साथ लेना, तो मैं तो सिर्फ मैं तेरे को साथ लूँगी, बाकी किसी को नहीं दूँगी, तो लेना है तो ले ले, है ना। मैं तो तेरे साथ से बात करूँ, चल मेरा मेरे साथ से बात करूँ, सिर्फ मैं तेरे को दे सकती हूँ, मैं नया हॉस्पिटल में बाकी मैं किसी को नहीं दे सकती। तो ऐसे कुछ नहीं जाऊँ, मैं ही चार्ज नहीं लेती ऐसे, लेकिन फिर बात बता रही। Enemies ahead. Get in the car. पर माधुरी पता है मेरे पास भी वो दर्दी थी, आपके पास मैंने समझा कि माधुरी देख हमारा स्टाफ कम होगा है ना, गिना चुना था, वार्ड में काम करना पड़ता है, यहाँ पर बैठ के काम नहीं हो सकता यार कि तुमको कि हमारा कुछ राइटिंग मतलब अब हमारा तो मैं कभी भी कर लूँगी, मैं करने के दिन आकर मेरा काम कर लूँगी, मेरा तो ऐसा छुट्टी वाले दिन कर लूँगी या जो भी दिन कर No. लूँगी, आराम से कर लूँगी, लेकिन ये वार्ड में फिर वो कह रहे कि वार्ड में मैं नहीं करूँगी। No. वार्ड में से पीएससी या कुछ भी तो माफी करती है, हमारे स्टाफ ज़्यादा रहता है तो चलो फिर हमारा तो Watch out. Marked a location. Watch out. Watch out. कोई काम दूसरा करना नहीं चाहता, और इतना बोलती है ठीक है मैं भेज भी लूँगी माधुरी, इतना बोलती है आप, इतना बोलती है माधुरी, वो काम नहीं करने देती। No. मैं तो ये चीज़ पता फिर मेटल
बनना नहीं था। ये तो चीज है ना। No, watch out! और वैसे तुझे देखा Marked a location. तो इसमें क्या शुरू में करती थी। हाँ कुछ नहीं बाप रे, पता है मेरे पूरे अप्रैल के वाउचर हो गए थे दीप्ति अभी। तो अभी जैसे तैसे ही हुए और रजिस्टर भी चेंज करना था मुझे। नहीं वाउचर कराने में नहीं है तो माइनस खर्च करना था। अभी तो मेडिकल शिफ्ट ही हुआ था 3 दिन में बहुत सी आ गई कर देना पड़े के हिसाब से। आजकल कोई नहीं देखेगा। नहीं बता रही हूं मैं तो कहीं तो बहुत से बॉडी शिफ्ट लगी हुई लड़कियों ने सबसे एक्सपेंडिचर में बैठ के देखी। कोई एक्सपेंडिचर की तो मत कर। मैं तो एक्सपेंडिचर डाल कुछ नहीं हूं। सही बात बता रही हूं। पर डे माइनस कर दो, हटाओ। कोई पूछे तो फिर पैसे भी तो दे रहे हैं। पैसे भी तो दे रहे। फिर इतना निचड़वार काम करेंगे तो हम क्या करें भैया। और यहाँ तो हमारे वहाँ तो भंडारे से बटा कौन। Marked a location. हाँ जरूर, ये जो महंगे महंगे इंजेक्शन है ना, एनटीडी हो गया और ये अपना एफसीएम हो गया, ये महंगे वाले इंजेक्शन तो जरूर हमारे यहाँ तो हाँ सभी जगह से आप हमारे यहाँ से हाँ नहीं कर सकते। अच्छा मेरा तो लीला और रीता रीता जैसा नहीं चलेगा। अभी तो बैठक को मस्त लगा के फिर रही है। अरे यार बोलना चाहिए दीप्ति, पता है कभी कभी जब अति हो जाती है ना की है ना। अब देख रीता है, रीता के बारे में साधना में बैठी होगी वैक्सीनेशन करने के लिए रीता उठा दी कि वो साधना यहाँ से वहाँ पर निकल गई। तो उसको भी खराब लगा कि मैंने इंजेक्शन नहीं लगा पाऊँ क्या। तो दस्ती तो है ना, बोले लगा लूँगी बोले और नहीं पता तो भाई सीनियर बता तो उसको वो भी खराब लगी। फिर वहाँ Awesome. ऐसे चेंज हो गए।
I'm out. Need ammo. Watch out. Wait. नहीं और फिर मैं तो ये बोल रही जो भी स्टाफ आता है सीनियर हो चाहे जूनियर हो मैं तो मेरे यहाँ जो भी आता है दिखती मैं ये बोलती देखो मुझे पीए बनाने का किसी को शौक है यदि एक को पीए बना दो ना दिखती तो पता है सारा स्टाफ अपने खिलाफ रहता है हाँ कि उसको सारी सुविधा दे रहे और हम ऐसे है और वैसा है मतलब फिर कुछ भी थोड़ा सा मन मुटाव रहता ही है मैंने कहा जो मॉर्निंग में एक्स्ट्रा रहेगा जो जरूरत रहेगी तो हम उनसे राइटिंग पर करवा लेंगे नहीं रहेंगे तो नहीं करवाएंगे ऐसा हाँ तो मैंने रामेश्वरी से बोला कि रामेश्वरी तुम आओगे तो देखो नाइट डे सब कुछ करनी पड़ेगी या सामना भी करती थी जो भी सीनियर है मैंने लीला से तक करवा ली है ना लीला भी वो मेरे यहाँ पर नाइट डे करती थी मैंने कहा यहाँ पर मैं किसी को और फिर यदि वो लोग राइटिंग वर्क करूँगी तो मैं क्या कुछ तो जैसे बाहर हूँ ना वार्ड में कि ये देखो और वो देखो मैंने कहा ऐसा नहीं तुमको बिठा के मैं बाबू बना लूँ और मैं फालतू घूमूँ तो मैंने कहा ऐसा नहीं मेरा काम है किसी सेट करवाना मुझे भी नहीं पसंद Marked a location. Marked a location. Marked a location. Help! Watch out. Marked a location. Help! Follow me. Enemy spotted. For real this time. Follow me.
ये सिर्फ चक्कर लगाने जाती थी दीप्ति में, एक या दो ऐसे चक्कर लगा के आ गई। हाँ नहीं वैक्सीन में भी We're the best. जुबेदा बैठी रहती